गाइस, वेलकम टू मॉम एंड बेबी वर्ल्ड और मैं हूं डॉली। आज के हमारे इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि अगर आपका बच्चा 6 महीने से ज़्यादा का है, 1 साल का है, 2 साल का है, अगर आपका बच्चा 6 महीने से ज़्यादा का है, तो अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी या जुकाम हो गया है, कफ एंड कोल्ड हो गया है, तो उसके लिए क्या क्या होम रेमेडीज़ आप देख सकते हैं। क्योंकि आप जितना कम से कम मेडिसिन बच्चों को दें इन सब चीज़ों के लिए उतना ज़्यादा बेटर होता है। बच्चों को ज़्यादा मेडिसिन नहीं देना चाहिए। ज़्यादा मेडिसिन अगर आप देते हैं तो बच्चे की जो बॉडी होती है वो मेडिसिन की आदी हो जाती है और वो बच्चों के लिए बेनिफिशियल नहीं होता है। इसलिए आप जितना कम मेडिसिन दे सकें बच्चों को उतना ज़्यादा बेटर होता है। इसलिए मैं भी हमेशा सबसे पहला प्रेफर एक ही चीज़ करती हूँ कि कुछ भी घरेलू उपचार अगर मैं कर सकूँ तो वो सबसे पहले ट्राई करके देखती हूँगी। इसलिए आज मैं आप लोगों के साथ में अपनी कुछ होम रेमेडीज़ आपके साथ में शेयर कर रही हूँगी। अगर बच्चों को कफ या कोल्ड हो जाता है, सर्दी खांसी या जुकाम हो रहा है, तो क्या क्या आप होम रेमेडीज अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। सबसे पहले होम रेमेडी हम ये देखते हैं, अगर आपका बच्चा 6 महीने से ज़्यादा का है, 1 साल का है, 2 साल का है, 3 साल तक के बच्चों के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, 4 से 5 साल के बच्चों के लिए भी आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। ये सबसे ईजी और सबसे बेस्ट वे होता है। ये बहुत पहले से चला हुआ आ रहा है, जो कि है स्टीम देना बच्चों को। स्टीम से बच्चों की नाक बहुत जल्दी खुलती है और बहुत अच्छे से खुल जाती है। अगर बच्चे को सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है कि नाक बहुत ज़्यादा आ रही है, खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो उस कंडीशन में अगर आप बच्चे को स्टीम देते हैं तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। आपको कुछ भी नहीं करना है, एक वार्म वाटर लेना है, बाथरूम को पूरे तरीके से पैक करके आपको एक हॉट वाटर जो है, पानी जो है, गर्म पानी जो है, आपको उसको ऑन करना होगा। और जब पूरे बाथरूम के अंदर स्टीम हो जाएगी तब आपको बच्चे को 10 से 15 मिनट के लिए बच्चे को वहाँ पर बिठाना होगा। स्टीम आपको ऐसे दिलवानी है कि थोड़ा सा दूर रख करके स्टीम दिलवानी है। ऐसा नहीं हो कि एकदम स्टीमर के पास ही आप बैठ जाए। आप कोई स्टीमर भी यूज़ कर सकते हैं कि अगर बच्चा आपका बड़ा है तो आप, अगर बच्चा इस तरीके से स्टीम लेना पसंद नहीं करता है तो आप कोई स्टीमर भी ले सकते हैं। वेपोराइजर या ह्यूमिडिफायर के नाम से भी मार्केट में मिलते हैं, अवेलेबल हैं, आप वो भी ले सकते हैं। उसके थ्रू भी बच्चे को स्टीम दिलवा सकते हैं। 10 से 15 मिनट के लिए आपको बच्चे को स्टीम दिलवाना आएगा। उसके बाद बच्चे का जो नाक में जो सांस लेने की जो प्रॉब्लम वगैरह है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो मेरे ख्याल से स्टीम सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो रहा है, खांसी हो रही है। तो उस कंडीशन में अगर बच्चा काफ़ी बड़ा है, अगर 5 से 6 साल का है, 4-5 साल का बच्चा है अगर आपका, तो आप ये भी कर सकते हैं कि स्टीमर में कुछ ड्रॉप्स जो है विक्स वगैरह की आप डाल सकते हैं, तो उसके थ्रू भी आप स्टीम दिलवा सकते हैं। बट आप सिंपल अगर स्टीम भी दिलवाते हैं तो वो भी सबसे बेस्ट है। अगर बच्चा छोटा है, अगर आपका 1.5 से 2 साल तक का बच्चा है, तो आप सिंपल स्टीम ही दिलवाइए बच्चे को, वो काफ़ी बेनिफिशियल होता है। उससे नाक बहुत जल्दी खुलती है, सांस लेने की प्रॉब्लम भी बहुत दूर होती है। इसके बाद हम देखते हैं अजवाइन। अजवाइन भी सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है बच्चों की सर्दी खांसी और जुकाम के लिए। अजवाइन आपको ऐसे यूज़ करना है कि सरसों के तेल में थोड़ा सा सरसों का तेल ले लीजिएगा, उसके अंदर थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिएगा और अजवाइन को उसके अंदर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक उसे गर्म करिएगा। तेल को गर्म करिए जब तक कि अजवाइन उसके अंदर अच्छे से भूंज नहीं जाती है। तेल के अंदर अजवाइन को अच्छे से करने के बाद, गोल्डन ब्राउन करने के बाद, आपको उसे तेल को ठंडा कर देना है और उसे छान लेना है और उस तेल से बच्चे की बॉडी पर मालिश करनी है अच्छे से। मालिश आपको कैसे करनी है, बच्चे की छाती पर अच्छे से मालिश करनी है, पीछे बैक पर मालिश करनी है, बच्चों के हाथों के तलवों पर अच्छे से मालिश करनी है, पैरों के तलवों पर अच्छे से मालिश करनी है। इस तेल की मालिश करने से बच्चों को जो सर्दी है, खांसी जुकाम की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक कम होती है। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अगर बच्चे को सर्दी खांसी या जुकाम हो रहा है। इसके बाद हम देखते हैं तुलसी का पानी। तुलसी का जो पानी होता है वो सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है बच्चों के लिए, जिसके अंदर काफ़ी एंटीबायोटिक्स होती है जो कि बुखार वगैरह कोई भी प्रॉब्लम होती है उससे लड़ने की काफ़ी क्षमता होती है तुलसी के अंदर। तो तुलसी का पानी भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है बच्चों के लिए। आपको कुछ तुलसियों को तोड़ करके अच्छे से क्रश करके पानी में डाल देना है और उस पानी को खूब अच्छे से बॉईल कर देना है। जब तक वो पानी थोड़ा आधा नहीं हो जाता तब तक आपको उसको खूब अच्छे से बॉईल करते रहना है उस पानी को। फिर उस पानी को ठंडा करके अच्छे से छान लेना है और उस पानी को थोड़ी थोड़ी देर से बच्चे को पिलाना है। खाने के बाद भी आप उस पानी को पिला सकते हैं बच्चे को, और जब भी बच्चे को प्यास लगे तब आप उस तुलसी का पानी को बच्चे को पिलाएं, तो वो भी काफ़ी यूज़फुल होता है बच्चे की सर्दी खांसी और जुकाम को दूर करने के लिए।
इसके बाद हम देखते हैं हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध काफ़ी बेनिफिशियल होता है और बहुत पुराने काल से चला हुआ आ रहेगा हल्दी वाला दूध, जो कि हमारी दादी नानी, जो मेरी ग्रैंड मदर्स वगैरह जो है वो काफ़ी इन चीज़ों पर डिपेंड रहते थे। अगर बच्चे को कुछ भी सर्दी खांसी जुकाम हो गया तो सबसे पहले हल्दी वाला दूध दिया करते थे। तो हल्दी का दूध सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और बहुत पुराने समय से भी ये चला हुआ आ रहेगा हल्दी का दूध। हल्दी के अंदर काफ़ी एंटीबायोटिक्स होती हैंगी जो कि इन्फेक्शन से लड़ने की क्षमता रखते हैंगे। कफ एंड कोल्ड में जो इन्फेक्शन हो जाता है, थ्रोट इन्फेक्शन वगैरह होता है, उसके लिए हल्दी काफ़ी बेनिफिशियल होता है क्योंकि उसके अंदर काफ़ी एंटीबायोटिक्स होते हैंगे, इसलिए हल्दी काफ़ी बेनिफिशियल होता है। आपको इस तरीके से लेना है कि एक गर्म दूध के अंदर 1 कप गर्म दूध लेना है आपको, और उस गर्म दूध के अंदर आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल देना है और उस दूध को अच्छे से बॉईल करके और फिर बच्चे को देना है। आपको रात के टाइम देना है, सोते समय बच्चे को जब आप दूध देते हैं तब आपको हल्दी वाला दूध आप दे सकते हैं। अगर आप सोते टाइम नहीं दे पा रहे हैं तो आप ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं बच्चे को हल्दी वाला दूध। तो हल्दी का दूध भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है अगर बच्चे को सर्दी खांसी और जुकाम हो रहा है तो। ये मेनली अगर आपका बच्चा 1 साल से ज़्यादा का है तो ही आप हल्दी वाला दूध दीजिएगा, अदरवाइज 1 साल से कम के बच्चों को आप हल्दी वाला दूध बिल्कुल भी मत दीजिएगा। इसके बाद आता है अदरक और तुलसी की चाय। अदरक और तुलसी की चाय काफ़ी बेनिफिशियल होता है अगर बच्चे को सर्दी खांसी है, जुकाम हो रहा है तो उसके अंदर अदरक और तुलसी की चाय काफ़ी बेनिफिशियल होता है। जिस तरीके से तुलसी के अंदर काफ़ी एंटीबायोटिक्स होती है, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, उसी तरीके से जो अदरक होती है वो भी काफ़ी बेनिफिशियल होती है बच्चों की सर्दी को भगाने के लिए। आपको ये चाय इस तरीके से बनानी है कि 1 कप पानी के अंदर थोड़ी सी तुलसी के पत्ते और थोड़ी सी अदरक को कूटकर अच्छे से डाल करके उसे खूब अच्छे से बॉईल करना है। वो वाटर जब तक हाफ नहीं हो जाता तब तक आपको उसको बॉईल करना है। अच्छे से बॉईल करने के बाद आप उसके अंदर थोड़ी सी शक्कर भी मिला सकते हैं। अगर आप शक्कर बच्चों को नहीं देना चाहते हैं तो आप उसमें थोड़ा सा शहद भी मिला सकते हैं। ये चाय आप बच्चों को दे सकते हैं। दिन में 1 या 2 बार आप इस चाय को दीजिएगा बच्चों को। ये भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है बच्चों की सर्दी और खांसी के लिए स्पेशली। इसके बाद हम देखते हैं कि हॉट सूप दे सकते हैं आप बच्चों को, जो कि आपका गाजर का सूप दे सकते हैं और वेजिटेबल सूप दे सकते हैं। वो भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है क्योंकि जो कुछ फ्लूइड अगर बच्चों को अंदर जाता है बॉडी में तो वो काफ़ी बेनिफिशियल होता है। जिस तरीके से ब्रेस्ट मिल्क काफ़ी ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ब्रेस्ट मिल्क है, उसी तरीके से हॉट सूप भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप हॉट सूप भी दे सकते हैं, आप गाजर का सूप दे सकते हैं या वेजिटेबल सूप दे सकते हैं बच्चों को। गरम गरम सूप दीजिए। गरम गरम खिचड़ी भी आप बच्चों को दे सकते हैं, अच्छी बढ़िया गरम गरम अदरक वगैरह डाल करके, अदरक लहसुन वगैरह डाल के खूब अच्छी सी गरम गरम खिचड़ी अगर आप बच्चों को देते हैं तो वो भी सर्दी में उनको काफ़ी बेनिफिशियल होता है, काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो कुछ स्लीपिंग पोजीशन के थ्रू भी आप बच्चों की जो अगर दिक्कत हो रही है तो वो भी दूर कर सकते हैं। आप एक पिलो के ऊपर दूसरा पिलो लगा करके बच्चों का हेड थोड़ा सा ऊंचा कर करके ऐसे भी सुला सकते हैं। मतलब एक बड़ी पिलो लगा दीजिए, उसके ऊपर एक छोटी पिलो भी लगा करके थोड़ा सा बच्चे का हेड ऊपर की तरफ हो जाता है। थोड़ा ऊपर होकर के अगर बच्चा सोता है तो उसको थोड़ा सा सांस लेने में जो प्रॉब्लम आ रही है वो कम हो जाती है कि थोड़ा सा इजीली वो सांस ले पाता है। आप ये भी कर सकते हैं कि एक पिलो बढ़ा करके बच्चों को वन साइड भी सुला सकते हैं, एक तरफ करके सुला सकते हैं। उससे भी बच्चों को जो सांस लेने में जो दिक्कत है वो भी दूर हो जाती है। बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी है, जुकाम है, वो सांस नहीं ले पा रहे हैं तो उन्हें सोने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो आप वन पिलो बढ़ा करके भी बच्चों का जो सांस लेने में अगर कुछ दिक्कत हो रही है तो वो भी आप दूर कर सकते हैं। तो ये थे कुछ होम रेमेडीज़ हमने देखे, कुछ छोटे छोटे से जो होम रेमेडीज़ हैं, जो नुस्खे हैं जो हमारी दादी नानी के टाइम के जो चले आ रहे हैं, ये वही सारे नुस्खे हैं। मैं मेनली इन कुछ ना कुछ नुस्खों को प्रेफर करती हूँ ये लेना मेरी बेबी के लिए, क्योंकि मेडिसिन में ज़्यादा देना बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करती हूँ, क्योंकि बहुत सी बार यही होम रेमेडीज़ काफ़ी कारगर साबित होती हैं। होम रेमेडीज़ एक ऐसा ऑप्शन होता है जिससे आप इन्हें क्योर कर सकते हैं। तो मैं हमेशा सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, इसके लिए कुछ ना कुछ होम रेमेडीज़ हमेशा ट्राई करती होंगी मेरी बेबी के लिए मेडिसिन देने की अपेक्षा। तो आई होप आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक और थम्स अप देना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि हमारी जो भी लेटेस्ट वीडियो आ रही है उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।